हो गया मालती सब। हाँ पानी भर रही है। पानी भर लो। एक बोतल और रखी है, बड़ी से लेना हो तो ले लो। मालती अंदर वाले कमरे का शीशे वाला दरवाजा बंद है ना? हवा चलती है ना तो भड़भड़ होता है, ये वाला बल्कि रुका रहता है। हाँ ठीक। कमला है। हाँ हाँ हाँ।